तो आप देख सकते हो आज दिनांक है 26 मई। अभी समय है 2:30 बज रहे हैं। तो देख सकते हो आप 2:30 बजे दोपहर में लाइट चालू कर दिए हैं और बार बार मोबाइल पे मैसेज भी आ रहा है कि घर से बाहर मत निकलो। तो देख सकते हो बहुत ज़ोर से बारिश शुरू है जो बंद होने का नाम नहीं है। पूरा रोड जाम है, यहाँ खाली है मगर हाईवे पे पूरा जाम है। पक्षी आनंद लेते हुए पहली बारिश की। हमारे सब्जी वाली भाइयों के पास कोई कस्टमर नहीं।